सकता है। टोटल 5 क्लच प्लेट 10 रोज में भाई इंजन में। छोटू बाइक पॉइंट खजौली से। ये है मेरे पास बजाज कंपनी का पल्सर NS125। बट इससे पहले आप एक वीडियो के अंदर देखे हो जाए कि सेम कलर का बाइक था, लेकिन यहाँ पे ये सब नहीं लिखा हुआ था। भाई हमारे मार्केट में ना ज्यादातर ये बाइक जो है ऑरेंज कलर का है। लगभग 100 पीस से ऊपर जो NS125 है वो ऑरेंज कलर में ही आपको देखने को मिलेगा। और फिर से आ गया ऑरेंज कलर का सेम मॉडल का बाइक है NS125। और इस बाइक ये बाइक जो है काफी ज्यादा व्हाइट स्मोक कर रहा था, तो कस्टमर जो इस बाइक का आफ्टर मार्केट में कहीं पे इस बाइक का इंजन का काम करवाया है। जबकि कस्टमर का कहना है कि इस बाइक में इंजन का जब काम करवाया तो इसके अंदर ब्लॉक असेंबल नया डाला, हेड का काम करवाया, साथ ही क्लच असेंबली नया डाला हुआ है। ये मत सोच लीजिएगा कि वही ऑरेंज कलर है, ये दूसरा ऑरेंज कलर का भाई बाइक है। उसके अंदर हम सिर्फ टाइमिंग चेन डाल लेते हैं किक जाम होने की वजह से। अभी दोबारा से दूसरा बाइक आया है जिसका ब्लॉक कहीं पे चेंज करवाया था। और यह इधर देखिए ब्लॉक चेंज होने के बाद बाइक काफी ज्यादा व्हाइट स्मोक दे रहा है। और साथ ही इंजन का साउंड इतना बेकार है कि क्या ही बताए। अभी कस्टमर काफी दुखी होकर हमारे शॉप पे लेकर आया स्टार्ट। यहाँ पे देखिए इधर तो आप देख लीजिए कि कितना ज्यादा व्हाइट स्मोक कर रहा है। अब इंजन का थोड़ा साउंड सुन लीजिए। इंजन का आप लोग साउंड सुन लिए। जो कस्टमर का कहना है कि भाई इसमें जब हम नया ब्लॉक डलवा लिए, टाइमिंग चेन नया डाला हुआ है, हेड का काम करवाया है, साथ ही क्लच असेंबली नया डाला हुआ है, और सिर्फ मात्र 10 रोज पहले इस बाइक का इंजन बना है, हाफ इंजन का काम हुआ है। वो भी इंजन के अंदर ऐसा प्रॉब्लम है कि भाई क्या बताए। देखिए इंजन फिट करने के बाद इंजन का साउंड ऐसी की तैसी होगा। इंजन का साउंड ये नया जैसा नहीं मिला, जो कि कस्टमर दुखी होकर वहां से बाइक लेकर आ गया है। और सेकंड में इधर से तो भाई ये सब खुला पड़ा है भाई। उसके बाद इधर गियर शिफ्टिंग में देखिए भाई गजब का टेक्नोलॉजी लगा के जुगाड़ किया है। अभी इसमें फर्स्ट गियर डालें कि ऊपर करना पड़ेगा, सेकंड गियर के लिए नीचा करना, यानी उल्टा सिस्टम करना पड़ेगा। क्योंकि इसमें जुगाड़ ये जो लगा रहता है यहाँ पे गियर शिफ्टर, उसमें उल्टा रहता है। अभी इसको उल्टा काम करना पड़ेगा। अभी चलिए इस बाइक को यहाँ पे देखते हैं। इधर से देखिए सभी वायरिंग इसका चेंज है। बट ये मत सोच लीजिए कि सेम बाइक है। वो बाइक था FI और ये बाइक है कार्बोरेटर वाला, बट इसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक कार्बोरेटर। इससे पहले आप देखे जब प्रॉपर FI बाइक था, और ये बाइक है इलेक्ट्रॉनिक कार्बोरेटर वाला, क्योंकि इसके अंदर फ्यूल ऑफ करने का सेटिंग है। इससे पहले वाला जो NS था उसके अंदर LED हेडलैम्प लगा हुआ था, इसके अंदर हेलोजन हेडलैम्प है। क्या ही बताए 10 रोज में इंजन इस तरह से खराब हो सकता है। आप ही लोग कमेंट कीजिए, क्या भाई मैकेनिक जो काम करते हो गाजा फूक के काम क्या है क्या। अभी चलिए फटाफट से इस बाइक का करते हैं फ्यूल टैंक को ओपन। और सबसे पहले मैं हेड ओपन करके देखता हूँ कि भाई इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो इंजन खुलेगा ही खुलेगा। अब तो या तो क्रैंक में साउंड है, या तो इसका कनेक्टिंग में साउंड है, या पिस्टन गलत लगा है, क्या लगा है, टाइमिंग आउट हो गया जिसकी वजह से धुआं मार दिया सिर्फ 10 रोज में। नया ब्लॉक आप देखे थे किस तरह से धुआं दे रहा है। बाइक का हमने फ्यूल टैंक ओपन किया, और आपको पता है कि NS125 जो FI वाली बाइक है उसके अंदर आपको सिंगल स्पार्क प्लग देखने को मिलेगा। जो NS125 कार्बोरेटर वाली है, यानी इलेक्ट्रिक कार्बोरेटर लगा, उसके अंदर 2 स्पार्क प्लग देखने को मिलेगा, यानी कि ट्विन स्पार्क है। टैपर्ड कवर ओपन किया। टैपर्ड कवर ओपन करने के बाद मुझे एक ऐसा चीज दिखाई दिया कि भाई क्या ही बताए। अब बताए क्या मैकेनिक भाई गाजा फूक के इंजन का काम क्या है। 10 रोज भी नहीं चला और इंजन का बैन बज गया। इधर देखिए इनलेट टैपर्ड परफेक्ट सही है। एग्जॉस्ट टैपिट के अंदर देखिए यहाँ पे भाई गजब। देखिए इनलेट टाइपिट के अंदर देखिए इसका चिड़िया रॉकर जो है किस तरह से टूट गया है। और यही टाइपट टूटने की वजह से चिड़िया, या तो चिड़िया रॉकर पहले से खराब होगा, 10 रोज में तो खराब नहीं हो सकता है। और खराब रॉकर पे इस बाइक का इंजन बांध दिया भाई, गजब है क्या। ये आप नहीं देखे भाई इंजन बांधते समय जब नया ब्लॉक डाले तो। अब आप बताइए, एक चिड़िया रॉकर खराब होने की वजह से बाइक का जो है टाइमिंग आउट हुआ, जिसकी वजह से बाइक नया ब्लॉक इसका फेल हुआ, बाइक धुआं दे रहा है। तो अभी चलिए फटाफट से हम हेड ओपन करके देखते क्या बल्ब बैंड हुआ है क्या है। फिलहाल यहाँ पे तो साफ साफ दिख रहा है कि चिड़िया रॉकर यहाँ पे कटा हुआ है। हेड ब्लॉक ओपन कर लिया, और पिस्टन के ऊपर देखिए कितना ज्यादा भाई कार्बन जमा हुआ है। इससे पता लग रहा है कि भाई बाइक धुआं दे रहा था। 10 रोज में भाई इंजन का ऐसी की तैसी हो गया। टाइमिंग चेन हम ओपन किया तो एडजस्टिंग पूरा लास्ट था। मुझे लग रहा है पुराना टाइमिंग चेन है, नया है ये तो अब भाई बता नहीं सकते, बट एडजस्टिंग लास्ट था। अब इसमें टाइमिंग चेन नया डलेगा। क्रैंक का बात करें, क्रैंक में देखिए यहाँ पे साइड प्ले तो थोड़ा रहेगा, लेकिन यहाँ पे सेंटर प्ले बिल्कुल भी नहीं है। जैसे बोलते हैं ना सेंटर प्ले क्रैंक के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। तो क्रैंक के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी क्रैंक का काम नहीं होगा, नॉर्मल हमारा हाफ इंजन से काम बन जाएगा। और इंजन में देखे थे किस तरह से टकटकी का जो साउंड था, वो साउंड आ रहा था इंजन के अंदर। ये जो चिड़िया रॉकर है इसके अंदर देखिए, अभी भी दिखा रहा हूँ ये कितना ज्यादा फ्री प्ले है। इसी की वजह से इंजन से आ रहा था टिक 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 का काफी ज्यादा नॉइज। और साथ ही हेड का यहाँ पे कंडीशन देखिए,
हेड भी इसका वो हो गया है, बैन बच गया। तो अभी बल्ब नया डलेगा, नहीं तो पुराना बल्ब अगर नया डलवाया होगा तो पुराना बल्ब पे फिर से हम ग्राइंडिंग करवा देंगे। हेड को करेंगे भाई पार्ट बाय पार्ट ओपन। उसके जस्ट बाद हम बात कर लें, यह रहा हमारा हेड गैस्किट। अब आप बताइए भाई, ये तो मैं 100% बोल सकता हूँ कि ये जो हेड गैस्किट है ना, ये एनएस बाइक का नहीं है। ये एनएस का हेड गैस्किट नहीं है, ये है डिस्कवर 125 का हेड गैस्किट, जो कि यहाँ पे देखिए ब्लॉक गैस्किट भी लगा है डिस्कवर 125 का। डिस्कवर 125 ब्लॉक गैस्किट देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा गैपिंग आ जाता है। जबकि भाई एनएस का हेड गैस्किट डालते हैं तो इतना गैपिंग नहीं रहता है, इससे कम गैपिंग रहता है। और ये डिस्कवर 125 का पिस्टन भी थोड़ा लंबा रहता है, इसलिए हेड गैस्किट उसका लंबा आता है। बाकी इस पर बैठ गया चलेगा, लेकिन भाई ये हेड गैस्किट जो है ना, डिस्कवर 125 का है। बाकी ब्लॉक गैस्किट भी डिस्कवर 125 का ही डाला होगा, नहीं मिला होगा तो भाई डाल दिया होगा, चलिए चलेगा। बट मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रहा है भाई, ब्लॉक जब आप नया डाले हैं उसमें अंदर तो हेड गैस्किट आया होगा ना, ब्लॉक गैस्किट। बजाज कंपनी नहीं देता ये तो मुझे पता नहीं है, क्योंकि इससे पहले एक बार हम एनएस का काम किए थे तो उस टाइम ब्लॉक गैस्किट अलग से मंगवाए थे, जिसका 80 या 90 रुपया प्राइस पड़ा था, बट उसके अंदर इतना हॉल नहीं था भाई। अब उसके जस्ट बट एरा टैपर्ड कवर, डोरिंग नया डलेगा। बाकी टाइमिंग पार्ट जो है ना, ये अभी परफेक्ट सही है। क्लच चैम्बर को ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है। इस बाइक का क्लच चैम्बर हम ओपन किए हैं। सबसे फर्स्ट यहाँ पे क्लच फिंगर प्लेट जो है टूटा हुआ है भाई, गजब है। देखिए मैं आपको एक सच्चाई बताऊंगा मैकेनिक का, बट मैं अभी पहले चलिए इसको ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद बताऊंगा। बॉन्ड का इतना क्यों यूज करते हो भाई? देखिए रेजी बॉन्ड का इतना क्यों यूज करते हो भाई? जब गैस्केट नया डाल रहे हो तो रेजी बॉन्ड इतना डालना जरूरी है क्या? मैं तो उसको जरूरी नहीं समझता हूँ भाई, इतना रेजी बॉन्ड डालना मेरे हिसाब से ये अच्छा नहीं है, इतना रेजी बॉन्ड का यूज करना। इधर देखिए सभी स्प्रिंग सब इसका वो क्लच फिंगर का बैन बजा पड़ा है भाई, जो कि और ये बोल्ट भी इसका जेन्युइन नहीं है, बोल्ट भी इसका ये आफ्टर मार्केट का बोल्ट है। यार क्या होता है ना, हम लोग ओपन जो बोल्ट करते हैं ना, डेढ़िया ओपन हो जाता है। कभी इस बोल्ट को ज़्यादा ओपन कर दिए, कभी इसको कम कर दिए, उस टाइम स्प्रिंग का जो प्रेशर पड़ता है तो उस टाइम में प्लेट टूट जाता है। उसी आवर में प्लेट टूटा है, जिसकी वजह से क्लच इसका अटक रहा था। तो फिंगर प्लेट नया डलेगा, टूल्स की मदद से ओपन करे, ऐसा नहीं कि भाई किसी भी तरह से ओपन कर दिए। ये रहा हमारा क्लच होजिंग कटोरा तो भाई ब्रांड न्यू डाला हुआ है, लेकिन ये पीछे भाई घिस क्यों रहा है? पीछे घिस क्यों रहा है भाई? देखिए घिसने का रीजन, मोटा वाला वार्सल डाल दिया था पीछे, जबकि मोटा वाला वार्सल पीछे नहीं रहेगा, पीछे रहेगा ये पतला वाला वार्सल यहाँ पे। उसके बाद ये बुश फिट होगा और ये मोटा वाला जो वार्सल है ना वो आएगा यहाँ पे। और यही वार्सल जो है गलत डालने की वजह से क्लच भी हार्ड लग रहा था, और साथ ही देखिए यहाँ पे क्लच हाउसिंग से क्लच हॉब जो है यहाँ पे अंदर में टच कर रहा था, क्योंकि इसके अंदर गैपिंग नहीं बन रहा था, और इसी की वजह से यहाँ पे देखिए ये सब इसका कट गया भाई साहब, गजब, इसका तो बैन बच गया है। पहले वाले वीडियो ने भी बताए थे कि भाई ये वार्सल दोनों सेम जैसा है, वार्सल डालने में आप मिस्टेक कीजिएगा फिर आपको काफी प्रॉब्लम झेलना पड़ेगा। इसके अंदर साफ साफ पता चल रहा है 4 क्लच प्लेट डाला है स्प्लेंडर का, एक अल्टरनेट क्लच प्लेट स्प्लेंडर का नहीं हुआ, सुपराजीत कंपनी का डाल दिया है, क्योंकि सुपराजीत अपना अलग टैग करता है, मैक्यूनो कंपनी अपना अलग ब्रांड बनाता है। इसके अंदर लगता है टोटल 5 क्लच प्लेट, तो आप अपाची का डाल सकते हैं, फिर पल्सर न्यू मॉडल 150 का डाल सकते हैं, बट भाई स्प्लेंडर का क्लच प्लेट डालने का क्या जरूरत था? 4 एक कंपनी का है, एक अलग कंपनी का है। देखिए टाइमिंग पैड को भाई छेनी हथौड़ी से मार मार के बोल्ट खोल दिया भाई, गजब है भाई। मैं बोलता हूँ टूल है तो भाई अच्छा से काम हो जाएगा, टूल नहीं है तो फिर छेनी हथौड़ी का इतना भाई यूज नहीं कीजिए। अब देखिए बाइक का तो दोबारा से हमने इंजन ओपन किया, असेंबली सभी नया डलेगा, हेड का काम होगा। अब कस्टमर से बात करते हैं, ब्लॉक बोर करवाए तो सही है, नहीं ब्लॉक रिप्लेस करने के लिए बोलेगा नया ब्लॉक हम इंस्टॉल करेंगे। तो गाइस आप देख लिए कि बाइक का इंजन का किस तरह से बैन बजा पड़ा था, जो 10 रोज में इंजन इसका फूक गया, दोबारा से इंजन करना पड़ा ओपन। और इन सब के पीछे का रीजन आपको पता है, कस्टमर को चाहिए कम पैसा में काम। फिलहाल मुझे नहीं लग रहा कि कस्टमर इस बाइक का कम पैसा में काम करवाया होगा। जब कस्टमर बाइक खर्च किया है क्लच असेंबली के ऊपर, हेड का काम करवाया है, टाइमिंग चेन डलवाया है, ब्लॉक जब रिप्लेस कर दिया, तो भाई मुझे नहीं लग रहा कि इस बाइक का कस्टमर का कोई लापरवाही हो सकता है। बट कुछ मैकेनिक भाई लोग यहाँ पे, मैं बोलना नहीं चाहता, बट बोलता है ना कि मैं ठेका लेकर काम कर दूंगा भाई, 2000 में हाफ इंजन काम कर देंगे, 2500 में हाफ इंजन काम कर देंगे, 3000 में हाफ इंजन बना देंगे। कोई कोई मैकेनिक बोलता है कि भाई 5000 में हम हाफ इंजन का काम कर देंगे। सबसे बड़ी बात है कि भाई देखिए अभी भाई बिहार में है बेरोजगारी, चरम सीमा पे बेरोजगारी है, और मैं बताना नहीं चाहता हूँ
तो अभी कंपटीशन के दौर में ना सब मैकेनिक भाई लोग सोचते हैं कि भाई कम बजट में ज़्यादा मुनाफा हो। मेरे पास भी कोई बाइक आया तो मैं सोचूंगा भाई कम समय में अच्छा सर्विस मिल जाए। तो भाई कम समय में अच्छा सर्विस आपको कभी मिलने वाला है नहीं। जैसे देखते हैं कि 100 रुपया में सर्विस होता है, 50 रुपया में होता है, और अभी तो वही सीन होता है। आप लोग क्या करते हैं ना कि कम पैसा के चक्कर में अपने बाइक का जिंदगी बर्बाद कर देते हैं। खाना कम खाओ लेकिन थोड़ा अच्छा खाओ, वही सीन होता है। बाइक में कम स्पेयर रिप्लेस करो लेकिन जेनुअन डलवाओ, या कोई आफ्टर मार्केट का डलवाओ, कोई अच्छा कंपनी का डलवाओ। अब मान लीजिए इंजन के अंदर कोई ये कंपनी डाल दिया, कोई वो डाल दिया, कोई मिक्स करके डाल दिया है, 10 रोज में इंजन भाई इसका फूक गया। आप सोचते हैं कस्टमर को दोबारा से लॉस लगा। इसका एक चिड़िया रॉकर का प्राइस है 400 या 500 रुपया, 1000 रुपया का तो दोनों चिड़िया रॉकर आएगा, टाइमिंग चेन डलेगा, क्लच प्लेट डलेगा, क्लच असेंबली मुझे लग रहा है इस बाइक का आएगा 1700 या 2000 रुपये का क्लच असेंबली आएगा, पिस्टन नया डलेगा, ब्लॉक का भी 3000-4000 प्राइस होगा समथिंग। तो टोटल इस बाइक में जो बजट चला जाएगा वो 7 से 8 हजार रुपये चला जाएगा। एयर फिल्टर भी इसमें पुराना ही एयर फिल्टर लगा हुआ है। हमने एयर फिल्टर ओपन करके देखे तो इसमें पुराना एयर फिल्टर क्लीन करके डाला, अभी एयर फिल्टर भी नया डालेंगे। और मिलते हैं हम वीडियो के पार्ट 2 के अंदर, जिसमें इस बाइक का प्रॉपर इंजन हम असेंबल करेंगे। अभी तो आप देखे थे इंजन किस तरह से हम डिसमेंटल किए थे, और इंजन को हम पार्ट 2 के अंदर असेंबल करेंगे। बाकी भाई इसमें तो और भी कुछ ऐसा पार्ट है जो नहीं है। आप छोड़िए भाई, मैकेनिक के बारे में क्या बोलना है।